अभी सुनने में आ रहा है कि जिन जिन शोरूम से वो गाड़ियां ली गई हैं, वो शोरूम वाले अब आपको बता ही नहीं रहे हैं कि गाड़ियां किसके नाम पर हैं। मान लीजिए लखनऊ शोरूम से गाड़ियां उठी हैं, जौनपुर के शोरूम से गाड़ियां उठी हैं, बनारस के शोरूम से गाड़ियां उठी हैं। अगर आप शोरूम में जाकर के जानकारी मांगेंगे तो आपको जानकारी ही उपलब्ध नहीं है। सुना है इस कारोबार और इस करप्शन से जो पैसा शामिल हुआ है, पैसा मिला है, उससे बड़े बड़े लोगों को गाड़ियां पहुंचाई गई हैं, आर्मर्ड कार्स भी ली गई हैं। तो अगर उन्हें इतना ही भरोसा है तो भारत में आकर के, लखनऊ में आकर के, और चिंता का इससे ज्यादा सवाल यह है कि जो बुलडोजर न्याय देता था, बुलडोजर कहां